हेलो तो स्वागत है आप सभी का जेके फ्री जॉब अलर्ट में। कल हमने आपको जानकारी दी थी एसएससी सीएचएसएल एग्जामिनेशन 2022 के बारे में कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या चाहिए, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एज लिमिट क्या रखी गई है। तो डिटेल में नोटिफिकेशन की जानकारी हम आपको पिछली वीडियो में दे चुके हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि इसके लिए आपकी जो सिलेक्शन होगी वो किस बेसिस पर होने वाली है, कौन कौन से एग्ज़ाम्स इसके लिए होने वाले हैं, कौन कौन से टेस्ट इसके लिए होंगे, क्या इसके लिए स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट होने वाला है या नहीं। तो ये सारी जानकारी होगी आज की इस वीडियो में। इससे पहले कि आगे बढ़ें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन के बटन को भी दबा दें ताकि जब भी कोई जॉब रिलेटेड नई वीडियो आए तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि 12th पास कैंडिडेट्स जो हैं इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 12th पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मेल फीमेल दोनों ही एलिजिबल रहेंगे। आप किसी भी स्टेट या यूटी के रहने वाले हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको बता दें कि सबसे पहले इस रिक्रूटमेंट के लिए जो एग्ज़ाम होगा वो होगा कंप्यूटर बेस्ड, जो कि टायर 1 एग्ज़ाम है सॉरी। तो टायर 1 एग्ज़ाम जो होगा वो कंप्यूटर बेस्ड होगा और इसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा जो कि टायर 2 एग्ज़ाम है। इसके बाद स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट होने वाला है जो कि टायर 3 एग्ज़ाम है आपका। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे आपको बता दें कि इस रिक्रूटमेंट के लिए जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है वो आपका रहेगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है उसमें आपके जो सब्जेक्ट्स आने वाले हैं वो कौन कौन से हैं, कितने मार्क्स रहेंगे, कितने क्वेश्चंस रहेंगे, समय आपको कितने मिलने वाला है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट्स की बात करें तो इसमें इंग्लिश लैंग्वेज का सब्जेक्ट है जो कि बेसिक नॉलेज जिसमें रखी गई है। जनरल इंटेलिजेंस का सब्जेक्ट है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सब्जेक्ट है, जनरल अवेयरनेस का सब्जेक्ट है। तो इन चारों सब्जेक्ट्स के लिए आपको ये 4 सब्जेक्ट जो हैं सब्जेक्ट्स तैयार करने होंगे इस एग्ज़ाम के लिए और इसमें 25-25 क्वेश्चंस आएंगे हर एक सब्जेक्ट में और 50 मार्क्स रहेंगे हर एक सब्जेक्ट्स के लिए। तो टोटल जो क्वेश्चन रहेंगे वो रहेंगे 100 और मार्क्स रहेंगे 200, यानी 200 मार्क्स के आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है। तो 60 मिनट्स आपको यानी 1 घंटे का समय आपको मिलने वाला है इस एग्ज़ाम के लिए। तो 80 मिनट्स उन कैंडिडेट्स को मिलेंगे जिनको लिखने में जो कि PWD कैटेगरी से आते हैं और लिखने में जिनको प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए ये 80 मिनट्स का समय मिलने वाला है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे आपको बता देंगे इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे और इंग्लिश और हिंदी दोनों में होंगे। तो आगे आपको बता देंगे इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं। तो आपको बता दें कि 0.50 मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। एक आंसर गलत होने पर आपके कटेंगे 0.50 यानी आधा मार्क्स जो है आपका कट जाएगा अगर आप एक गलत आंसर देते हैं तो ध्यान रखें जो आपको आंसर जिस क्वेश्चन का आंसर आपको पता है वही टिक करें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे इसके लिए डिटेल में सिलेबस भी यहाँ दिया गया है। तो डिटेल में सिलेबस की जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो टायर 1 एग्ज़ाम के लिए जो सिलेबस जहाँ दिया गया है सबसे पहले इंग्लिश लैंग्वेज का सब्जेक्ट है जिसमें स्पॉट द एरर, फिलिंग द ब्लैंक्स, सिनोनिम्स और स्पेलिंग्स हैं, डिटेक्टिंग मिसस्पेल्ड वर्ड्स, आइटम्स एंड फ्रेजेस, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, इम्प्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेस, एक्टिव जहाँ पैसिव वॉइस ऑफ वर्ब्स, कन्वर्जन इनटू डायरेक्ट जहाँ इनडायरेक्ट नरेशन, शफलिंग ऑफ सेंटेंस पार्ट्स। तो ये सारे टॉपिक्स आपको इंग्लिश के लिए तैयार करने होंगे। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस का सब्जेक्ट आ जाता है जिसमें आपको अलग अलग टॉपिक्स आने वाले हैं जैसे कि सेमेंटिक एनालॉगी है, सिंबॉलिक ऑपरेशंस है, सिंबॉलिक या नंबर एनालॉगी है, ट्रेंड्स, फिगुरल एनालॉगी, स्पेस ओरिएंटेशन, सेमेंटिक क्लासिफिकेशन, वेन डायग्राम्स, सिंबॉलिक या नंबर क्लासिफिकेशन, ड्राइंग इन्फ्रेंसेस, फिगुरल क्लासिफिकेशन। तो ये सारे टॉपिक्स आपको इस सब्जेक्ट के लिए तैयार करने होंगे। आगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है जिसके लिए नंबर सिस्टम्स सबसे पहले टॉपिक्स है जिसमें कंप्यूटेशन ऑफ होल नंबर है और डेसिमल एंड फ्रैक्शंस हैं, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स, फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशंस हैं
और इसमें परसेंटेज है, रेशो एंड प्रोपोर्शंस, स्क्वायर रूट्स, एवरेजेस, इंटरेस्ट, सिंपल एंड कंपाउंड, प्रॉफिट एंड लॉस, डिस्काउंट, पार्टनरशिप, बिजनेस। तो ये सारे टॉपिक्स आपको इसमें तैयार करने होंगे। अलजेब्रा है, ज्योमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री है, मेंसुरेशन है, स्टैटिस्टिकल चार्ट्स है। तो ये सारे ही टॉपिक्स आपको तैयार करने होंगे इस सब्जेक्ट्स के अंडर आने वाले। आगे जनरल अवेयरनेस है, इसमें आपको इंडिया जहाँ उसकी जो पड़ोसी कंट्रीज़ हैं उसके लिए हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक सीन, जनरल पॉलिसी और साइंटिफिक रिसर्च के जो टॉपिक्स हैं तैयार करने होंगे। तो ये थी जानकारी टायर 1 एग्ज़ाम यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए जो सिलेबस है। तो आप सिलेबस की जानकारी हासिल कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आगे टायर 2 जो कैंडिडेट्स सेलेक्ट होंगे टायर 1 एग्ज़ाम में यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जिनका पास होगा उनका टायर 2 एग्ज़ाम होने वाला है जो कि डिस्क्रिप्टिव पेपर है और 100 मार्क्स रहेंगे। आपको बता दें कि इसके लिए 100 मार्क्स रहेंगे, पेन एंड पेपर मोड होगा इसका। और डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए आपको 1 घंटे का समय मिलने वाला है और इसमें 33% मिनिमम मार्क्स रहेंगे आपके क्वालिफाई करने के लिए टायर 2 एग्ज़ाम को। तो आपको बता दें कि इसमें आपको ऐसे आ सकता है जो कि 200 से 250 वर्ड्स का हो सकता है, या फिर लेटर जहाँ एप्लीकेशन आएगा जो कि 100 से 150 वर्ड्स का हो सकता है, लेटर जहाँ एप्लीकेशन ऐसे जो है वो 200 से 250 वर्ड्स का हो सकता है। जो आपको इसके लिए समय जो मिलने वाला है आपको वो मिलेगा आपको 1 घंटे का। तो 1 घंटे के समय में आपको ये एग्ज़ाम जो है देना होगा और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ये होगा। आगे अगर आप टायर 2 में सेलेक्ट होते हैं तो आपका टायर 3 होने वाला है जिसमें स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट होगा इसके बाद, तो आपको ये टेस्ट जो है देना ही पड़ेगा जो कि स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट है। तो स्किल टेस्ट डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो अप्लाई करेंगे, डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के लिए जो अप्लाई करेंगे उनके लिए स्किल टेस्ट जो है वो ज़रूरी रखा गया है। इसमें डाटा एंट्री स्पीड आपकी होनी चाहिए 8000 की डिप्रेशंस होने चाहिए 1 घंटे में, जो कि कंप्यूटर पर टेस्ट जो होगा। अगर आपने डाटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड ए की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो 15000 की डिप्रेशंस होंगे 1 घंटे में, जो कि कंप्यूटर पर ये टेस्ट होने वाला है। आगे आपको बता दें कि अगर आपने एलडीसी यानी लोअर डिवीजन क्लर्क या जेएसए या पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, एलडीसी, जेएसए, पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए अगर आपने अप्लाई किया है तो आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला हिंदी या इंग्लिश में। और इसमें आपको बता दें कि आपको 35 वर्ड्स जो हैं पर मिनट आएंगे इंग्लिश में और हिंदी में 30 वर्ड्स आपको मिलेंगे पर मिनट के। तो दोस्तों ये जानकारी थी सिलेबस, एग्ज़ाम पैटर्न और कौन कौन से टेस्ट होने वाले हैं, आपके एग्ज़ाम्स होने वाले हैं CHSL एग्ज़ामिनेशन 2022 के लिए, जो कि SSC की तरफ से कंडक्ट किया जाएगा। तो हर साल SSC की तरफ से ये एग्ज़ाम लिया जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी आप सभी के लिए। पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी नेक्स्ट अपडेट के लिए।